बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू सलमान का व्लॉग लाहौरी मुंडा न्यू व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल? ठीक है, उम्मीद करता हूँ सब खैर से। मसला आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। व्लॉग को स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दे ताकि आपको नोटिफिकेशन मज़ेदार वीडियो मिलती रहे। और जो सलमान का व्लॉग लाहौरी मुंडा के चैनल में फर्स्ट टाइम है, पिछली सारी वीडियो देखें, मतलब बहुत ही मज़ेदार आपको वीडियोज़ मिलेंगी। सुबह सुबह का टाइम हो चुका है, सूरज बहुत निकल चुका है। वो रहा आपका सन और ये रहा आपका मून। तो व्लॉग को शुरू करने से पहले आपको सन और मून का कॉम्बिनेशन दिखा दें, करवा दें। ये आपका मून रहा और वो आपका सन रहा। दैट इज़ द सन एंड दिस इज़ द मून। मून जो है हमारा सुबह सुबह उठ गया। तो अकाउंट में अभी तक लॉगिन नहीं हुआ। आप सबसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि दुआ करके जल्द अज जल्द मेरा टिकटॉक अकाउंट जो है वो लॉगिन हो जाए। और दूसरी बात ये कि मेरा मोबाइल भी अभी तक ठीक नहीं हुआ, दिया हुआ है हमने। हाँ, रोड गए थे मैं और आरिफ भाई ठीक होने के लिए, करने के लिए, रिपेयरिंग के लिए। तो पैसे बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं और जिसको हमने दिया है मोबाइल, उसकी 4-5 दिन से दुकान बंद है, मोबाइल भी अभी तक ठीक होकर नहीं आया। तो ये दो प्रॉब्लम अभी तक साथ कंटिन्यू एज इट ही चल रही है। तो आपसे दरख्वास्त है, रिक्वेस्ट है कि दुआ करें कि अल्लाह ताला मेरी परेशानियों को दूर करें और जल्द से जल्द मेरा मोबाइल ठीक होकर आ जाए। जैसा कि आप सब दोस्तों को पता है कि आपका सलमान का व्लॉग लाहौरी मुंडा किप्स कॉलेज में प्रोफेसर भी है और मैंने किप्स कॉलेज भी ज्वाइन किया। माला से हमारे किप्स कॉलेज में से बोनफायर नाइट भी आ रही है, क्वालिटी नाइट और बोनफायर, और उसके साथ जो है वो स्पोर्ट्स गला भी आ रहा है। तो चलिए उसके आपको दिखाते हैं। स्पोर्ट्स गला पे जाते हैं, आपको उसकी जो भी जितनी भी तकरीबात याद शादी हो रही है, प्रैक्टिस हो रही है, वो भी दिखाएंगे आपको। साथ बोनफायर की जब वो भी आपको दिखाते हैं। तो गेट रेडी टू अटेंड द बोनफायर एंड स्पोर्ट्स गला ऑफ किप्स कॉलेज। बोनफायर पार्टी की तैयारी के लिए यहाँ पे गर्ल्स हैं, आपस में एक दूसरे को मेहंदी लगा रही हैं। तो उनकी तैयारी शुरू हो चुकी है बोनफायर पार्टी की। जी गाइस, हम आपको प्रिपरेशन दिखाते हैं यहाँ पे जो की गई थी। यहाँ पे जो है ना वो बोनफायर तैयार किया गया था। यहाँ पे देखें, सर्कल बना के यहाँ पे आग लगाई गई थी। मैं तो नहीं आ सका क्योंकि मेरे कैबिन में लेक्चर थे। सामान उठा कर लेके जा रहे हैं, बस निकाल रहे हैं यहाँ पे जी। देखें बस में रंग सो कारपेट यहाँ से उतार दिया, उठा दिया उन्होंने, सामान सारा लेके जाया जा रहा है। वहाँ पे कर्टन रेडी किए गए थे, चेयर सिटिंग यहाँ पे जी, और यहाँ पे स्टॉल लगे हुए थे, डिफरेंट स्टॉल, बिरयानी के, गोलगप्पे के। वो देखें स्विंग यहाँ पे तैयार की गई थी। सारी प्रिपरेशन है यहाँ पे किस कॉलेज में की गई थी। मतलब से किसके हवाले से, मतलब बोनफायर एंड क्वालिटी नाइट के हवाले से। क्वाल भी आए थे काफ़ी, जनों ने सिंगिंग की, सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगा, दिखाया भी। कर्टेन यहाँ पे एंट्रेंस पे, और इसके साथ ये वाली एंट्रेंस पे भी कर्टेन। तो मैं आज ग्राउंड में आऊँ, मेरी ब्रेक थी तो मैंने कहा चलिए आपको दिखाऊँ, अपने ऑडियंस को, सब्सक्राइबर्स को। चलते हैं वहाँ पे, बैठते हैं, वो साथ के किन्नू शिन्नू निकालते हैं, खाते हैं। आज सैटरडे है, वीकेंड है। फ्राइडे को गर्ल्स का हुआ था और थर्सडे को बॉयज़ का, क्योंकि मैं दोनों पे नहीं आ सका। लोग ये ब्रिज को देख लो जरा, ये जो लगी है ये पापा, ये लगा इंग्लैंड का और पाकिस्तान का, न्यूजीलैंड का लगा था, पता नहीं पहले यहाँ फिर अभी लगेगा। ये जो दो यार मुझे सर्किल बनाई सब तारीख में रख। हेलो अब्दुल्ला खालिद साहब, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, सुनाए कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का मेडिकल शुक्र के हैं, है। इंजीनियरिंग के हैं? मेडिकल का हूँ। मेडिकल के हैं। आज हमारा स्पोर्ट्स के ट्रायल चल रहे हैं। कल आप आए नहीं थे? कल मेरी तबीयत ज़रा ख़राब थी, आज भी थोड़ी सी ख़राब है। सर से शॉर्ट लीव ली है, लेकिन सर शॉर्ट लीव दी है, लेकिन 12 बजे तक का है। 12 बजे के बाद जाना। अच्छा। फिर मैं कह रहा हूँ 12 बजे के बाद कहीं गर्ल्स की ना ऑफ हो जाए, फिर मेरे लिए रुकावट बन जाएगी। नहीं, उनके
होगी तकरीबन मेरे हाथ से 12:15 बजे। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि आज सुबह से 3 लेक्चर में हमारे स्पोर्ट्स के ट्रायल ही रहे। अच्छा। हाँ, सही। बस एक लेक्चर हुआ है सुबह का, उसके बाद कोई लेक्चर नहीं हुआ अब अभी इंग्लिश तक। का भी होगा इसके बाद मैं पढ़ाऊंगा। अभी होना है, होना है। वो मैं अपना होगा। वो ताड़ी नहीं ताड़ी नहीं वो है। और क्या हाल है? आपका फैन हूँ। ठीक है। ये देखिए, ये सर कॉलेज में आया, एंजॉय कर रहे हैं। हाँ जी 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 सही। वो ये उतारते अंकल है, अंकल ने, हाँ जी अंकल ने उतारी है, लेकिन इनकी स्किप हो गई है। अंकल को प्यास लगी है, पानी पी रहे हैं। चले हम चलते हैं, क्लास में लेक्चर हो गया है जी। गाइस तो ये मैंने आज का एक छोटा सा मुख्तसर व्लॉग में कहता हूँ पसंद आएगा। पसंद है इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन को प्रेस करें। इंशाल्लाह मिलेंगे कल नए व्लॉग के साथ, नए कंटेंट के साथ। अब तो इजाज़त में व्लॉग लाहौरी मंडी को। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखें।